माहिरीन के मुताबिक सर्दी का मौसम ऐसा माहौल पैदा करता है जहाँ वायरस और बैक्टीरिया ज़्यादा सरगर्म होते हैं और जिस्म का मुदाफ़ियाती निज़ाम भी कमज़ोर पड़ जाता है। सर्द मौसम की ठंडी खुश्क हवा हमारे गले की झिल्ली को ज़्यादा मुतासर करती है। नमी कम होने से गला जल्द खुश्क हो जाता है और मामूली जलन भी खांसी की शक्ल अख्तियार कर लेती है। लिहाजा सर्द मौसम में अपने आप को बहुत ज़्यादा मोहतात रखें और एहतियात करें।